رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي هل علي هو العلي اللهم صل على محمد وآل محمد واجل فرج آل محمد رحمان رحیم کرن دا بانی یعنی مجلس دی صفحہ ماتمی چھائی اپنے دربار اچھ قبول تے منظور فرما یکم جوادی اسانی تو لے کے آئی دی رات تک یہ مخدوم کونین دے نام دے جڑا اشرہ کرایا جا رہے میرا مالک میرا خالق اس میں شغل اچھ نہیں عبادت شمار فرما بانی یعنی مجلس دی عزت اچھ رزق اچھ توفیقات اچھ اضافہ فرما اس خاندان دے جمعی مرحومین دے درجات بلند فرما جتنے علماء کرام مذاکرین نظام خطبہ شہرا وائزین عزاداران کریم کربلا شہداء امامیہ تواڈے میرے مرحومین دنیا فانی چھوڑ گئے بانیان دے مرحومین دنیا فانی چھوڑ گئے درجات بلند فرما بے اولاد مومنین سادات عزادار نیک صالح ماتمی فرزند عطا فرما جنہاں دے تینوں دی زندگیاں دراز فرما اس ملک تے اپنی رحمت برکت دا نزول فرما جمی مریضن صحت کلی عطا فرما حاجی ناصر عباس لطفی مولانا سید مختار حسین شرازی سید حسنین علی شاہ باو سید نظر حسین شاہ باو سید غلام شبیر شرازی سید اصغر علی شاہ سید شاہ نواز شاہ سید حسنین علی شاہ سید مزمل حسین شاہ سید مظہر حسین شاہ والدہ شبیر الحسن مریض ہیں مالک صحت کلی عطا فرما حاضرین چون جتنے مریض ہیں مالک صحت کلی عطا فرما مالک اپنی ربوبیت واسطہ ملک محفوظ اصغر اور میاں ساجد حسین ہاشمی دے رزقِ حلال وچ وسعت عنایت فرما دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما مومنین و سادات دے گھراں تے اپنی رحمت برکت نزول فرما تمام مومنین و سادات دی عزت و آبرو مال و جان دی محافظت فرما اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اول ما خلق اللہ نوری باواز بلند صلوات سلسلہ گفتگو جس دائر تے جاری و ساری ہے کل جتھے میں گل مکائیے یتھو لے کے اگے چل دیں سلطان الانبیاء امام الانبیاء رحمت دو جہان واللیل دی زلفاں لے مٹھے تے سونے مدنی میرے آقا نے ارشاد فرمایا فاطمہ میں محمد دا جز ہے یعنی نبی کلن سیدہ اس کل دا جز ہے میرے آقا نے اس تو اگے حدیث دے جملے میرے آقا نے ارشاد فرمایا جس بندے تے میری دھی بطول راضی اس تے میں رسول راضی جس تے میں رسول راضی اس تے میں رسول دا اللہ راضی جس تے اللہ راضی ہے ادھے تے جنت واجب تیسری حدیث میرے آقا نے فرمایا جس بندے تے میری دھی بطول ناراض اس تے میں رسول ناراض جس تے میں رسول ناراض اس تے میں رسول دا اللہ ناراض تے جس تے اللہ ناراض ہوئے میں گزارش کیتی آئی اس نو ہور کوئی شے لبے نہ لبے لانت ضرور لب دی اس جہان تے لانت تے اگلے جہان جہنم اس بندے دا مقدر ہے جدے تے سیدہ ناراض گئے جھیڑا نہیں جھگڑا نہیں کسا مذہب تے ہٹ نہیں کسا دے امام تے سیدہ طنز نہیں جی اپنا عقیدہ باوی جی چھڑیندہ نہ کسا دے عقیدے تے ہٹ کرندہ میرا حق بھی نہیں بندہ میں اپنے عقیدے نے تواڈے سامنے رکھ داں نبی دی امت دے 73 فرقے 73 فرقیاں دے ہاں جی مسلک مذہب جی اعتقاد رکھن والے اپنے مذہب دی تبلیغ کرن والے اپنے مسلک دے عالم دین کولوں پوچھ لے اپنے علماء دیاں لکھیاں کتاباں آپ سامنے رکھ علماء کولوں پوچھ لے اے مناظرے دی گل نہیں جھیڑے جھگڑے دی گل نہیں لڑائی جھگڑے دی گل نہیں گھر ساڑن دی گل نہیں بریسٹ مارن دی گل نہیں اپنے علماء کولوں پوچھ بسن دسو تے صحیح کیڑے کیڑے بندے تے نبی دی دھی راضی گئی ہے تے کیڑے کیڑے بندے تے نبی دی دھی ناراض گئی اپنے پسندیدہ عالم دین کولو پوچھ لے او تین دسے سی بکنہ بنیا تے نبی دی دھیرہ ساڑے کولو نہ پوچھ اپنے عالم دین کولو پوچھ لے او تین نتیجہ دے سی بکنہ بنیا تے راضی گئی ہے تے کنہ بنیا تے نراض گئی ہے تے جنہ بنیا تے نبی دی دھی راضی گئی ہے انہاں دی جتین بھی سلام ہے تے جنان دے تے نبی دی دھی نراض گئی ہے ایسا کل بھی لانت کی تھی ہے ایسا آج بھی لانت کر رہا ہے
और जब तक जहान रस या सलानत कर दे अल्लाह की सुन्नत झूठे ते अल्लाह लानत की नहीं की अल्लाह लानत अल्लाह अलल काज़िबीन झूठियां ते अल्लाह लानत कर दे साढ़े पिछे हुंदे सन थोड़ा समझ के हाँ जी तो कमजोर समझ के सुट लै के साढ़े पिछे लगो हाँ एटम बंब नहीं लानत देखो ना साढ़े तो वाजबात ही चूए तबर्रा वाजबात ही चूए तवल्ला वाजबात ही चूए दोवे अरबी दे लफ्ज़ हैं तवल्ला भी अरबी दा लफ्ज़ है हाँ जी तबर्रा भी अरबी दा लफ्ज़ है तवल्ला दे के मानी है यानी मुस्तफा ते मुस्तफा दी अहल बैत नाल मुवद्दत तवल्ला है ते उन्हां दे दुश्मन ते लानत करना यानी उन्हां दे तो नफरत करना ये तबर्रा है कोई भी इस वेड़े दा दुश्मन है उहदे ते नफरत कर सो ते उहदे ते आपे ही तबर्रा हुंदा है हाँ हाँ ना लेवन देखो ना नमाज की तरह तबर्रा वाजिब है जिवें नमाज वाजिब है इंज ही तबर्रा वाजिब है नमाज दिखावे की कबूल नहीं तो तबर्रा दिखावे का कितों कबूल है अगर नमाज सतवीं कोठी च बंद हो के पढ़े तो अल्लाह कबूल कर लेंदे तो सतवीं कोठी च बंद हो के आल मुहम्मद के दुश्मन ते लानत कर मैं सैयद हो के नस्ल रसूल हो के जी तैन मशवरा पे देना सतवीं कोठी च बंद हो के तू लानत कर ए पेका बुआ आप ढूंढ लेंदे बोले करो भाई जबान हलाई करो मालिक तो इज्जत अता करे जी सलामत रहो दारी यानी ये बड़ी सियाणी है लानत पेका बुआ आप ढूंढ लेंदे नबी दी धी दी फजीलत नबी दी धी दी अजमत जो जनाब सैयदा दे रिश्ते नबी को आवन लग पे ते बन्या दे झाके लथे उन्हें सैयदा का रिश्ता मंगना शुरू किया उन्हें रिश्ता मंगण आलियां चू एक ऐसा जी दलेर मैं आखा ये आया नबी दी धी दा नबी दी कचेरी च रिश्ता मंगण और इस नबी ने आख्या अगर बतूल का रिश्ता मेरे होल ना हो जाए तो मैं इतना हक मार देसा बा हक मार दा पहला उठ तुहाडे बूहे ते बांधा पियो सी आखिरी उठ मेरे बूहे तो उठ दे पियो सी मुख्तलिफ मुल्कां ते इस दे तिजारत दा माल वेंदा ही जी मुख्तलिफ मुल्कां ते इस दियां तिजारत दियां मार्किटां दुकानां जी गुलाम कनीजा एक एक हज़ार बंदा हाँ जी चौबी घंटिया च इस दी तिजारत दा माल लैके टुरिया रहिंदे है जी हज़ार हज़ार बंदा इस दे हुक्म दे इंतजार च हुंदे हीरे लालो जवरात वाफर मकदार सोना चांदी वाफर मकदार इस अपना घमंड आई गुरूर ते तकबर रखदा ही जी अपनी दौलत ते इस नबी दे सामने आके जिहड़े वेले गल कीती जिसनू अल्लाह आलमीन च रहमत बना के भेजी है आलमीन की कुली रहमत दे चेहरे ते चाचा गुस्से दे आसार आए जिस मस्जिद च बैठे आन उस मस्जिद के चंद संग्रेजे यानी पत्थर दे चंद टुकड़े चा के नबी ने गुस्से नाल इस दी झोली सट्टे वह पहले पत्थर आन नबी दा हथ मस होए ते दुर बन गए ये जिहड़े वेले दुर बने ना ते एक एक दुर कायनात की कीमत रखदा ई मेरे आका ने ना दुरां दो डिठा ते फिर इस दा चेहरा वेख के आख्या तैन अपनी दौलत ते घमंड ते गरूर है तैन पता नहीं ये चंद संग्रेज दे चा के मैं तेरी झोली छटन ते दुर बन गए अल्लाह कायनात दे खजाने बतूल दा सदका खल कीते जिदा सदका कायनात होवे बोले करो भाई जबान हलाई करो मालिक इज्जत करे जी मिलके है दारी जनाब सैयदा मरकजीजत ये जो सईदा को हूँ रिश्ते बन मंगते वे ना ये बुनियाद उतों की है पता नहीं ये साढ़े च बद नसले किमें बढ़ गए वेखो ना सादात ते घराना इतराम दे लैके अल्लाह ने कुरान च आयत नाजल की थी ते आयत नाजल करके बंदे ने वारंग अल्लाह नहीं दिती नबी दियाँ बीवियाँ थोड़िया मावन जेड़े ने पे सिर हिला सकते ने जबान हिला पे सकते मैं गुजारिश पे करदा बा नबी दियाँ बूवियाँ मावं हैं या नहीं अच्छा नबी ये क्यों आखे बा नबी दियाँ बीवियाँ थोड़िया फूफियाँ ये क्यों नहीं आखे नबी ये क्यों नहीं आखे बा नबी दियाँ बीवियाँ थोड़िया मासियां नबी मासियां नहीं आख अल्लाह मासियां नहीं आख्या अल्लाह आयत च फूफियां नहीं आख्या अल्लाह क्या नबी दियां बीवियां थोड़िया मावन
ਇਹ ਫੁੱਪੀ ਔਰ ਮਾਸੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ? ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਚੁਕੇ ਜਾਣਦਾ ਹੀ, ਉਹ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਖਾਲਕ ਹੈ, ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਮਾਲਕ ਆਈ, ਉਹ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀਆਂ ਗੰਦੀਆਂ ਜ਼ਿਹਨੀਅਤਾਂ ਜਾਣਦਾ ਹੀ, ਗਲੀਜ਼ ਅਤੇ ਗੰਦੇ ਜ਼ਿਹਨਾਂ ਦਾ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਮੁਤਾਲਿਆ ਜਾਣਦਾ ਹੀ ਅਤੇ ਰੱਖਦਾ ਹੀ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਬਈ ਇਹਨਾਂ ਗੰਦੀਆਂ ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਹਲਾਉਣੀਆਂ ਅਤੇ ਗੰਦੇ ਨਜਸ ਇਹਨਾਂ ਜ਼ਬਾਨ ਤੋਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਜਾਰੀ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਮਾਲਕ ਨੇ ਆਇਤ ਨਾਜ਼ਲ ਕਰਕੇ ਆਖੇ ਵਾ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਬੀਵੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਮਾਵਨ ਮਾਵਾਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆਖੇ ਅਤੇ ਫੁੱਫੀਆਂ ਅਤੇ ਮਾਸੀਆਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਵਾ ਫੁੱਫੀ ਨਾਲ ਨਿਕਾਹ ਹਰਾਮ ਹੈ ਉਸਦੀ ਬੇਟੀ ਨਾਲ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ, ਮਾਸੀ ਨਾਲ ਨਿਕਾਹ ਹਰਾਮ ਹੈ ਉਹਦੀ ਬੇਟੀ ਨਾਲ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ, ਮਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਨਿਕਾਹ ਹਰਾਮ ਹੈ ਉਹਦੀ ਧੀ ਨਾਲ ਵੀ ਨਿਕਾਹ। सलामत रहो भाई, सलामत रहो भाई, मालिक इज्जत आकर जी मैं बिस्मिल्लाह कर, क्या बात है जी बिस्मिल्लाह। जी बिस्मिल्लाह जी, मालिक इज्जत आकर माँ दी बेटी नाल भी निकाह हराम, माँ नाल भी हराम है। तुसा तारीख पढ़ो, ऐसे बज़ात ते कमीने बंदे आन जिहड़े नबी दे दौरे च, जिहड़े बंदे नबी दे सक्के नहीं, तेरे मेरे सक्के ना, बेशक जब भी मारी रख लानत तू आप कबूल करनी है ना। एक बारी तारीख ते निगाह कर, जिहड़े बंदे नबी दियां बीवियां दे बारे सोचा रखदे हैं, हां जी बजेड़ वेले नबी दुनिया तो टुर गया ते फलां नाल तू शादी करी, फलां नाल तू शादी करी, मैं तारीख दा एक लफ्ज़ तेरे सामने रखना चाहना, अगर कबूल करें शिया शिया रवे, सुनी सुनी रवे, पूरा वर्ल्ड वेदा खड़ा है, मैं एक एक लफ्ज़ दा जामे ना शिया सुनी कुत्ता बिच ना होवे, मैं अपना खून लिख देना किसी चौक ते गोली मार, मैं झलन वास्ते तैयार हाँ, तू ना कबूल करे तेरा अपना जमीर ईमान अकीदे की बात है। इन्ना सोचिए मरण नबी दे दुनिया के टुर वंजन के बाद, नबी की फलां बीवी नाल मैं शादी करनी है, फलां बीवी नाल मैं शादी करनी है, ये बज़ात जिहड़े वेले आपस में मशवरा पे करते हैं। अल्लाह कुरान च आयत नाजल करके आखे बंदे दे पुत्र बनो, मावा नाल शादियां नहीं होनी, मावा नाल शादियां। बिस्मिल्लाह जी बिस्मिल्लाह, मालिक इज्जत कर। जिहड़े सतारे दा आसमान तो नजूल है, हां जी साढ़े तो बेशक चार नहीं, जितनिया मन्ने नबी दियां धीआं जी, जितनिया भी मन्ने, साडा कोई इनकार, साडा कोई जेड़ है? अगर शिया नबी दी एक धी मनदे न, उस एक दी जगह ते चार मननिया पौन जी, असा तो मनण वाले हां, असा तो इस घराने दी वजह तू हर शय दा सलाम कीता। देखो ना जहरा ना सोटी आंदी है लोगों की निगाह च, बांस सोटी है, लेकिन जिस वेले निस्बत हो जाए ना बाबुल हवैज हजरत अबुल फजल लबास नाल, जेडियां उचियां पग्गां लेन झुकदे नजर आंदे, झुके क्यों हैं बहुने सोटी नहीं, इस दा एतराम जनाब अब्बास दी वजह तू साडे सामने, ये अलम नहीं, अलम दा मालक मौजूद है। लोगों की निगाह जानवर है घोड़ है, लेकिन रसूल दे पुत्र नाल उस वफा कीती है, अस उसके सुम चुमदे। मैं कल भी गुजारिश की है, बस सन थोड़ा समझ के मस्कीन समझ के साडे पिछे सोटा लेके लगे हुए, ब नबी दे साहबा दे कैल नहीं। मैं कल भी गुजारिश की आई, अगर साडे कोल अकीदा साडा पुछना चाहना है, नबी दे साहबा दा सलाम कर दिया, उन्होंने जुतियां सलाम कर दिया, नबी दे साहबा दे कैल हाँ, मुनाफकीन ते असा कल भी लानत की, असा अज भी लानत पे कर दे। जेड़ा मजहब जेड़ा मसलक दा बंदा भाई साजद जी बच्चे मजहब फिर मुनाफिशा मुर्तजा शाही सैयद आता दीवाना साहब, मैं गुजारिश पे करदा बच्चे मसलक मजहब दा ये ईमान होवे अकीदा होवे, वो घोड़े दे सोम चुमदे वफा दी वजह तू, साडा झेड़ा नहीं, साडा झगड़ा नहीं। अगर अस जनाब सलमान दा सलाम करदे आ तो जनाब सलमान साडे दे दाणे तो नहीं ना गलदे, जनाब अबू ज़र दी साडी कोई बन्ना सवांदरी तो नहीं ना, जनाब हुज़ैफ़ यमानी, जनाब अमारे यासर, केड़े केड़े पहाड़ जेडे नाम मौजूद है ना रसूल मुअज़्ज़म दे साहबा दे, असा इन्हां सलाम क्यों करदे आ? ते जिन्हां दा असा सलाम ना करदे ते जिन्हां सलाम करदे आ, इक्को फर्क है, जेड़ा रसूल दी अहल बैत दे बूहे ते बंदे दे पुत्रां अर झोकी है, असा उस नूं बंदे दे पुत्रां अर सलाम करदे आ।
ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਘਰਾਨੇ ਦਾ ਮੁਖਾਲਫ ਹੈ ਅਸਾਂ ਲਾਨਤ ਦੇ ਬਗੈਰ ਉਸ ਨੂੰ ਯਾਦ ਨਾ ਕਰਦੇ ਮੈਂ ਯਾਰ ਬਣਾ ਨਾ ਤੈਨ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਦਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਤੇ ਨਬੀ ਦਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹਾਂ ਨਾਲ ਰੱਖਦੇ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਹਾੜੇ ਕਲਮੇ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕਿਹੜਾ ਮੂੰਹ ਦਿਖਾਉਣ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਤਸਬੀਹ ਹੈ ਨਮਾਜ਼ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸਾਂ ਅਸਾਂ ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਸ਼ੀਆ ਸੁੰਨੀ ਤਸਬੀਹ ਇਸ ਤਸਬੀਹ ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਹੈ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦਾ ਨਾਲ ਔਰ ਇਸ ਦਾ ਸ਼ਾਨ ਨਜ਼ੂਲ ਤੁਸਾਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਬਜਿਟ ਵੇਲੇ ਬੰਦੇ ਆਏ ਜੀ ਪੈਗਾਮ ਦੇਵਣ ਲੱਗ ਪਏ ਤੇ ਨਬੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਇਆ ਤੇ ਨਬੀ ਨੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਕੇ ਆਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਧੀ ਮੇਰੀ ਏ ਮਗਰ ਇਸ ਦਾ ਨਿਕਾਹ ਕਰਨ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਇਖਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਤੇ ਜਿਸ ਦੀ ਖਾਸ ਕਨੀਜ਼ ਉਹ ਜਾਣੇ ਇਸ ਦਾ ਨਿਕਾਹ ਦਾ ਇਖਤਿਆਰ ਅੱਲਾ ਜਬਰੀਲ ਨੂੰ ਭੇਜ ਕੇ ਆਖੇ ਬਵੰਜ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨਾ ਆਖਾ ਜੇ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦੇ ਮਦੀਨੇ ਚ ਮੇਰਾ ਕੰਮੀ ਜਿਸ ਬੂਹੇ ਤੇ ਆਸੀ ਉਹ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਸਰਤਾਜ ਬਣਨ ਦਾ ਹੱਕ ਰੱਖਦੇ ਮੇਰਾ ਕੰਮੀ ਅੱਲਾ ਭੇਜੇ ਨਾ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਨਿਕਾਹ ਹਾਂਜੀ ਅਰਸ਼ ਤੇ ਹੋਇਆ ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਨਿਕਾਹ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਅਰਸ਼ ਤੇ ਹੋਇਆ ਅਲੀ ਉਹ ਬਤੂਲ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਨਿਕਾਹ ਅਰਸ਼ ਤੇ ਹੋਇਆ ਔਰ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਵਿੱਚ ਦੋ ਰਵੈਤਨ ਇੱਕ ਰਵੈਤ ਜੀ ਉਸ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਜਿਸ ਮਿੰਬਰ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਅਲੀ ਉਹ ਬਤੂਲ ਦੇ ਨਿਕਾਹ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਖਲਕ ਫਰਮਾਇਆ ਹੀ ਉਸ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਰਹੀਲ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨੇ ਨਿਕਾਹ ਪੜ੍ਹੇ ਦੂਜੀ ਰਵੈਤ ਖੁਦ ਖਾਲਕ ਨੇ ਅਲੀ ਉਹ ਬਤੂਲ ਦਾ ਨਿਕਾਹ ਪੜ੍ਹਿਆ ਅੱਜ ਬੰਦੇ ਆਦੇ ਜੀ ਜੋੜੇ ਅਰਸ਼ਤੇ ਬਣਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਆਦਾ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਬਣਾ ਹਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਵਿੱਚ ਮਰ ਨਹੀਂ ਜੋੜੇ ਅਰਸ਼ਤੇ ਬਣਦੇ ਹੋਵੇ ਜੇ ਅਗਰ ਜੋੜਾ ਅਰਸ਼ਤੇ ਬਣਦੇ ਤਲਾਕ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਕਿਉਂ ਹੈ ਚਲੋ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਬੋਲੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੁਲਾਵਣ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬੋਲਦੇ ਪਏ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਆ ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਇਹ ਅਲੀ ਉਹ ਬਤੂਲ ਦੀ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਖੜੀ ਗਈ ਹੈ ਬ ਜੋੜੇ ਅਰਸ਼ ਤੇ ਬਣਦੇ ਨੇ ਅਗਰ ਜੋੜੇ ਅਰਸ਼ ਤੇ ਬਣਦੇ ਹੋਵੇ ਨਾ ਤੇ ਅਰਸ਼ ਤੇ ਹੀ ਤਲਾਕਾਂ ਹੋਵੇ ਨਾ ਤੇ ਚਲੋ ਇਹ ਗੱਲ ਤਾਂ ਚੰਗੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਅਗਲੀ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਪੱਲੇ ਪੈਣਾ ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਟੁਰ ਵੈਨੀਆਂ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਮਰੇਂਦਾ ਕਿਉਂ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਜੋੜਾ ਅਰਸ਼ ਤੇ ਬਣਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਬਣਾਇਆ ਹੀ ਇੰਜੇ ਮਰੇਂਦਾ ਕਿਉਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਵਜੋ ਫਰਮਾਈ ਤੁਸਾਂ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜੁਮਲੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਭਾਈ ਹੈਦਾਰੀ ਰਹਿਮਤ ਬਈ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਜੋੜਾ ਰਿਸ਼ਤੇ ਬਣਦਾ ਹੈ ਬਾਤੇ ਜੋੜਾ ਬਣਿਆ ਰਿਸ਼ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਕਿਉਂ ਛੁੜੈਂਦੇ ਕਿਉਂ ਛੁੜੈਂਦੇ ਹੁਣ ਬਈ ਮੇਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਇਲਤਮਾਜ ਦਰਖਾਸਤ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਬਹੋ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਬਹੋ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਕੋਈ ਐਂ ਬੈਠਾ ਬੈਠਾ ਰਵੇ ਕੋਈ ਐਂ ਬੈਠਾ ਬੈਠਾ ਰਵੇ ਹੁਣ ਇੱਕ ਬੰਦਾ 5 ਘੰਟੇ ਮਜਲਿਸ ਸੁਣਦਾ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਥੱਕ ਬਹਿਣਾ ਤਕਾਜ਼ ਹੈ ਬਸ਼ਰੀ ਹੈ ਨਾ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਲੱਤ ਲੰਮੀ ਕਰਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਆ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਕਰ ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਨਾ ਬ ਦੀਵਾਨਾ ਲੱਤ ਲੰਮੀ ਕਰ ਲਵੇ ਤੇ ਜਾਇਜ਼ ਤੇ ਜੋ ਜੱਟ ਇੰਜ ਹੋ ਗਏ ਨਾ ਖੁਦਾ ਦਾ ਨਾਂ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਿਰਫ ਕੰਨ ਸੁਣਦੇ ਤੇ ਦਿਲ ਤੱਕ ਬਾਤ ਪਹੁੰਚਦੀ ਇਹ ਹੱਥ ਇੱਥੇ ਬੰਨਣ ਹੋ ਰਹੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਕੋਲੋਂ ਕੇ ਲੈਂਦੇ ਬੰਦੇ ਕਿਨ ਬਾਤ ਉੱਚੇ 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 ਖੁਦਾ ਸਿਹਤ ਸਲਾਮਤੀ ਦੇਵੇ ਪੀਰ ਤਨਵੀਰ ਸ਼ਾਹ ਹੋਰੀ ਤਨਵੀਰ ਅਮੀਰ ਨਕਵੀ ਹਾਂਜੀ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਮਜਲਿਸ ਪੜ੍ਹੀ ਮਾਫ਼ੀ ਦਿਵਿਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਮੈਂ ਪਿਆ ਕਰ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਬਾ ਹੱਥ ਕੌਣ ਉੱਚੇ ਕਰੈਂਦਾ ਬਸ ਤੁਸਾਂ ਜ਼ਾਕਰ ਬਣੋ ਨਾਈ ਨਾ ਬਣੋ ਹਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਸੁਣਦੇ ਪੈਣ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਸੁਣਦੇ ਪੈਣ ਉਹ ਸੁਣਨ ਹਰ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਜੇ ਸਤ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਮਾਰਫਤ ਦਾ ਮਿਆਰ ਇੱਕ ਜੈਸਾ ਨਹੀਂ ਹਰ ਬੰਦਾ ਇਮਾਨ ਅਕੀਦੇ 'ਚ ਹਾਂਜੀ ਮੁਕੰਮਲ ਇੱਕ ਜੈਸੀ ਪਰਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਜਨਾਬ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਜ਼ਰ ਜਨਾਬ ਸਲਮਾਨ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਸੁਲਤਾਨ ਉਲੰਬੀਆ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਅਕੀਦੇ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏ ਬਾਬੂ ਜ਼ਰ ਔਰ ਸਲਮਾਨ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਕੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿਓ
जनाबे अबू जर मुस्तफा दे कलमा ते हथ लाग के मौला तुहाडे फरमान च इतनी गहराई होंदी है साडे जे बंदा उत्थों तक दरक नहीं कर सकदा। जरा इरशाद ते फरमाओ, मेरे आका फरमाए ए अबू जर, अगर ईसा मकाम ते कोई बंदा मैन मारन वास्ते आ जाए तू के कर से? नावे दर्जे ईमान दे नावे दर्जे ते अठवे ते या नावे दर्जे ते जनाबे अबू जर फैज़ हैं, अगर मारन को आवे ते के कर से? अबू जर आख्या मौला अगर मेरी मौजूदगी तुहानू कोई मारन आवे मैं तलवार कट के दगाटा ला छड़ से। सरकार में सलमान को मुस्तफा पूछिया, सलमान तू के कर से? नबी दे कदम चुम के आदे तुहाडे हुक्म दा इंतजार कर से। यानी तुस वेखो ना मारफत का मकाम है, तुस अत मिंबर ते खलोते सन मस्कीना झिणक लेंदे हो। हाँ हकीकत जे नहीं सितारे तो पहल मैं तुहान ना सुनावा, मालक तुहाडी जिंदगी करे। एक सलवात पढ़ो खंदा पिशानी नाल जी, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आल मुहम्मद व अज्जल फरज आलमीन। अल्लाह ने कमी बना के आसमान तू सितारा टोरे, हर घर च मुसल्ले हैं ते हर कहीं दी दुआ आई सितारा साढ़े दरवाजे ते लवे। साहिब जुबदा तुल मसाहिब हाशमी साहिब जुमले लिखे भाई अशरफ जी, मिंबर आले मुहम्मद इज्जत की कसम में नकी नाल पढ़े, सितारा सैयदादा आसमान तो टुरिया जनाब सैयदा सतारे ने वेख के चौंती मरतबा आख्या अल्लाह हो अकबर अल्लाह हो अकबर अल्लाह हो अकबर। ये जिहड़ा ठहर ठहर के तस्बीह दा दाणा हला हरकत च लियावणा है ना, मासूम पे फरमाइंदे ने अगर तस्बीह जनाब सैयदा तू पढ़ना चाहना है इस तस्बीह ठहर ठहर के पढ़, रुकियों या तेरियां मुसीबतां जिहड़ियां ओ तेरे कोल दूर हो जाणगियां, जिहड़ियां रुकावट च नो दूर हो वैसन ते राह खुल जाणगे। अच्छा मैं रवेतन पढ़िए बा ऐसे मकान च अगर कोई बंदा रात बसर करना चाहता है, पीर जी तो अभी सुभान अल्लाह कर छड़े खैर कुछ नहीं होंगे मजलिस आखरी है अगले साल तक तो पता नहीं कहे होने मालिक तुम से दे। ऐसे मकान च अगर बंदा रात बसर करना चाहता है जी दिया दीवारा खोखलिए ते बंदे दे जहन चो कोलो गुजरते हैं मकान ढासी, मेरे आका फरमाते ने ऐसे मकान च अगर बंदा रात बसर करना चाहता है बावजू होके, नबी फरमाते ने मेरी धी बतूल दी तस्बीह पढ़ के ते मालिक नू जनाबे सैयदा दी तस्बीह दा वास्ता दे के रात बसर करना चाहता है उस मकान समझ आए। मेरे आका फरमाते ने जलजले नाल जी जितनिया खूबसूरत जितनिया मजबूत बिल्डिंग उस जमीन ते आ सकती है जिद बतूल की तस्बीह पढ़ के वास्ता दे के बंदा सुता है उदा एक किंकरा भी जलजले नाल जमीन ते नहीं आ सकता। एक किंकरा मैं ज्यादा तुम सहमत नहीं देना चाहता, मेरा सतवा इमाम फरमाते तस्बीया तो जद्दती फातिमा तो जहरा सलामुल्ला अलैहा खैर मिन अल्लाह फिर रकअत सुन्ना, मेरा सतवा इमाम फरमाते मेरी दादी बतूल दी तस्बीह हजार रक्त नमाज नाफला तू बेहतर है। एक पासे हजार रक्त नमाज नाफला, दूजे पासे जनाबे सैयदा दी तस्बीह, घर बह के इसका नतीजा कढ़िया इत्थे कढ़ो ते नारे दी शक्ल जवाब दिया है, एक पासे हजार रक्त नमाज नाफला दूजे पासे जनाबे सैयदा दी तस्बीह बराबर नहीं फजीलत है। मैं तो हजार रक्त नमाज नाफला दा सवाब ना देसदा उसकी बुनियाद वुज़ू दी मैं फजीलत तुहाडे सामने रखदा, बंदा हज़रात दे टाइम अपना घर छोड़ के मालिक दे घर वाले पासे टुरे वुज़ू करन वास्ते इंज नीयत करके उस मुंह ते पानी पाए मालिक अपने मुकर्रर फरिश्तियां ना दे पानी महफूज करो, मालिक के करने आवाज तौहीद आंदे जिस नीयत नाल मेरे बूहे ते आवन दी ए मेरा बंदा तैयारी पे कर दे मेरा प्रोग्राम बन गए इस पानी नाल इदे पिछले गुनाह मैं माफ न कर छोड़ा। मिल गया है दारी जिहड़े वेले बंदा सज्जे हाथ ते पानी पैंदा है ते फिर मालिक दी आवाज आंदी है इसनू महफूज करो, मालिक के करने आवाज तौहीद आंदी है मुहब्बत बड़ी विखाई है खलूस बड़ा विखाया, मैं चाहना
इस दे सजे हाथ आले पानी नाल इस दे वालदैन दे गुनाह माफ कर छोड़ो। जिन वेले बंदा खब्बे हाथ ते पानी पैंदे फिर मालिक दी आवाज आंदी है महफूज करो। मालिक इस नु के करना है आवाज तौहीद आंदे खजू खशू है जो मेरी इबादत दी तैयारी दी इब्तिदा पे करदा है मेरा प्रोग्राम बन गया है। इदियां सात नस्लां दे गुनाह माफ करके मैं दसा तू बंदा है मैं खालिक हां। तू बंदा है है बुनियाद जिद सत नस्ल बख्शी के यानी सत नक्सल वुज़ू बख्शा के बंदा मुसले ते खलोते ते मुसले ते खलो के हजार रक्त ऐसे वुज़ू नाल नमाज पढ़ी है वो हजार रक्त नमाज नाफला दा सवाब एक पास है जनाब सैयदा दी तस्बीह दा सवाब उस नालों फजीलत रख दे बुलंद जनाब सैयदा दी तस्बीह। चलो जमींदार बैठे हो तुस मुहब्बत की मैं कंजूसी न करा एक एकड़ अपनी मर्जी नाल गड एक एकड़ दा मैं तैन अमल देना एक किला मेरी मर्जी नाल जिमें मैं अमल दसा इंज कर एक एकड़ अपनी मर्जी नाल गड भी सट छोड़ ते दूजे एकड़ भी सटल तू पहले बावजू होके इन्हां चवां कोनिया ते रसूल दी धी दी तस्बीह पढ़ इत्थे खलो सैयदा दी तस्बीह पढ़ उस नुकर ते खलो सैयदा दी तस्बीह पढ़ इत्थे खलो फिर दरमियान च खलो के पांच मरतबा नबी दी धी दी तस्बीह पढ़ के दुआ दे हथ चा के आख मालिक जिस दी वजह तू कायनात दा रहन खल कीती है जेड़ी मुहम्मद नू बहु प्यारी आई जिस दी खातर मुस्तफा नादाई उठ इस दी ताजीम कर जिस वास्ते मुहम्मद नू खड़ा कीता ही उस बतूल दी तस्बीह दा तैन वास्ता देना गड़िया मैं ते सदका बतूल दा देवे जेड़े वेले फसल चावे वत वेखे जेड़ी अपनी मर्जी नाल गड़ी है योधा के लदई जेड़ा बतूल दी अजर कितना लभद कितनी फजीलत कितनी अजमत सितारा आसमान तू चलिया जनाबे सैयदा चौंती मरतबा पढ़िया अल्लाह अकबर सारा मदीना वेदा खड़ाई ये उन सितारा वेंदा किदे साहिबे ज़ुबदतुल मसाहिब भाई साजी दी लिखी है इस सितारे ने हजरत अबू तालब दी हवेली दा इंज चक्कर कटिए जिमें हाजी काबे दा तवाफ कर दे ये तवाफ करदा रिया जनाबे सैयदा पढ़ते रहे अल्हम्दुलिल्लाह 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 33 मरतबा मेरी मखदूमा दी जबान चो जुमले लिखे सितारे ने वापस जान दा इरादा कीता बीबी ने वेंदे सितारन वेख के पढ़ना शुरू कीता सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह 34 मरतबा अल्लाह अकबर 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह 33 मरतबा सुबहान अल्लाह मुस्तफा दी धी दा जेड़ा कमी बन के सितारा है नबी दी धी ने जेड़े जुमलियां दी तलावत कीती है अल्लाह ने क्यामत तक सैयदा दी तस्बीह बना छोड़ी कितनी फजीलत है नबी दी धी दी जबान च जुमले निकले अल्लाह तस्बीह है जनाबे सैयदा ये पहल जेड़ियां तस्बीहां पढ़िया गई हैं इंज वाज़े तौर ते ना ही पता लगता बकिस दी तस्बीह ये सितारा आया तो ऐलान हो गया जहरा दी तस्बीह अगर बतूल दा तेरे दिल च एतराम है तो तस्बीह पढ़ अगर जहरा दा वैर रख दें तो तस्बीह न हाथ न ला अल्लाह दे मुकर्रर फरिश्ते भी लानत कर दे नहीं बतूल दी तस्बीह भी पढ़न वाले ते लानत करे सिया जेड़ा दुश्मन बन के पढ़सी तस्बीह भी लानत कर दी है जेड़ा अकीदत रख के पढ़सी तस्बीह अजरो सवाब तस्बीह की फजीलत के बारे च चलो तुस मुहब्बत की है मैं बाकी हिस्से छोड़दा मैं तस्बीह की फजीलत जुमला एक होर गुजारिश करदा कई बंदे तस्बीह इंज अपने हाथ च पढ़ते रहते हैं गल्लां भी करते रहते मैं रवायतन पढ़िए बस तस्बीह की फजीलत इतनी है सिर्फ दाने न हरकत देंदे रहे उस हरकत का अल्लाह अजर अता किया बाकी तस्बीहां यानी मुख्तलिफ चीज़ों दी बनी हुई तस्बीहां और खाके शफा दी बनी हुई तस्बीह इन हंदे च फर्क है ये जिहड़ियां बाकी तस्बीहां वो तू पढ़ से उसनू हरकत दे से ते फिर उसका अजर ते सवाब है लेकिन जिहड़ी खाके करबला है वो तेरी हवेली च पई रवे तू न पढ़े फिर भी तस्बीह दा सवाब है।
खाके शफा दी तस्बी तेरी गेडी च होवे, खाके शफा दी तस्बी तेरी जेब च होवे। ए जिथे हो सी उथे जी ये तस्बी तस्बी ये तौहीद कर सी, उसका अजर अल्लाह ता कर दे। जिसकी तस्बी इतनी फजीलत रख दी आई नबी दी धी प्यो दे दुनिया दे टुर वन दे बाद रुल गई है। तुहाडियां नस्लां आबाद होवन, तुहाडियां हवेलियां आबाद होवन, सिवाय इस गम दे दुनिया दे कई गम में चहाए करके न रो। भाई महफूज असगर, भाई मियाँ साजिद खान हाशमी शेर, बाकी जितने मोमिनीनो सादात, भाई अशरफ जी, जितने ने जितना जितना इस जिक्र पाक नाल ताल्लुक कायम किया है, जितना इस जिक्र नाल तामुन किया है, दुखे पासी जाली इबादत शुमार करे। इन्हां दे रिजक च बरकत होवे, इन्हां दे बेटे मालक सेहत अता करे। जितने मरीज हो, जितनी जायज आरजुआं लेके आयो, मालिक मेरे समेत इतों किसन भी खाली वापस न टोरे, जख्मी हो के दुनिया तो टुरी। पांच दिन हो गए जनाबे जहरा की शहादत तुस सुनते पे, हर पढ़ने वाला अपने रंग च पढ़ दे। मैं तुहानू एक मोड़ ऐसा पेश करना, अगर इबादत हो सकी तो जरूर करिया है, क्योंकि ताबूत बरामद होने उसका जिसनू माँ मुकम्मल चाह नहीं सकी। यानी मोहसन शहनशाह मोहसन शहीद की शहादत का एक जुमला मैं आखना, तो ताबूत की बरामदगी है भाई जान पिछों दी अपनी इबादत अपने अंदाज नाल पेश कर सन, वत मातमदारी हो सी। शिया सुन्नी सदा तो मोमनीन मैदान मैशर नबी दी धी दी इज्जत में दसदा, मैदान मैशर नफसो नफसी दी पुकार च मेरी आक आजादी जिड़े वेले आवण है ना, मैदान मैशर च जिथे पूरी कायनात दरैन मौजूद होवनी है। मैं 14 दी कचहरी सैयदादा खलोता, बावजू खलोता, दूंगा अलमा दे दरमियान खलोता, अगर मकतल दे जुमले न होवेन मैं तेरा भी मुजरम हाँ, जख्मी पहलू वाली मासूमा दे भी मुजरम हाँ। तू पचा जाए तेरा अपना नसीब ते मुकद्दर है, बतूल दा कदम मैदाने मैशरे चाणा है, आवाज़ तौहीद आनी है। मेरे नबीयो सर झुका लो, अखी बंद कर लो, मेरी जहरा आ गई है। नबिया दिया गर्दन झुक वे सन, रसूल अखी बंद कर ले सन उस वेले, वमा यंत गुल हवा द मिसदाक रसूल अक्सी मालिक, ये जिन्हों गर्दन झुक गई इन्हन तेरा हुक्म आई, ये जिहड़ी आवण वाली है मेरी तधी है। मैं ते दे इस्तकबाल दी खातर तेरा आर्डर मन के जितनी मरतबा मेरे सामने आई है, मैं उठ के धी समझ के नहीं, तेरी कनीज समझ के, तेरा आर्डर समझ के मैं उठ के इस्तकबाल करदा रहा। मेरे अल्लाह जिथे मैं बैठा हुंदास उथे मैं जहरान बहिंदास, जहरा बैठी रही आई मैं खलोता रहा। मेरे अल्लाह मैं अपनी धी का इज्जत एहतराम तेरे हुक्म मुताबक अपनी जिंदगी रसालत करता रहा। मेरे अल्लाह मेरी तो धी है, अगर तेरा आर्डर होवे तो मैं वेखा अज केड़े रंग जहरा पी जाती है। आवाज़ तौहीद सी मेरा हबीब अज तू नहीं बर्दाश्त करना, जहरा मेरे दरबार च केड़े रंग आ रही है। रोवन आले गयूर मोमनीनो सदात मुस्तफा दी अखी बंद हुसैन सर झुक वही सी, अमीर अल मोमनीन लिसान अल्लाह दे मालिक अली दी आवाज़ आसी, मेरा अल्लाह ए महकूम है मैं हाकिम हाँ, ये मेरी बीवी है मैं इसका शौहर हाँ, मौला मैं जानना इसके सारे दुख, मैं डेदा रहा मेरे सामने इसते जुल्म होंदे रहन, मैं दे सारे दुख अखी नाल डिठेन, मैं तलवार ना ही चाही जो तेरे मुहम्मद मैं हुक्म देता ही, मेरे टुर वंजन दे बाद मदीने च या अली तलवार न चाहवे, मैं तलवार इस वास्ते ना ही चाही जो तेरे हबीब दा हुक्म है। दुख जहरा दे मैं सारे जानना, अगर तेरा हुक्म होवे ते मैं तेरी आंदी खा कनीज दे वो अंदाज वेखन केड़े रंग चा रही है। आवाज असी ऐ खैबर शिकन जितना दलेर है ते जितना जरी ते बहादुर है, आज तेरी जुरहत च नहीं या अली बतूल दी आमद तू बर्दाश्त कर वने, आज तू भी अखी बंद कर। अली दा सर झुक वही सी अखी बंद होवे सन, हसन मुश्तबा दा सर झुक वही सी अखी बंद होवे सन, रोवन आले गयूर मोमिनो सदात उस वेले नबियां दियां चीखां बुलंद हो सन, आवाज तौहीद सन, ए अंबिया मुरसलीन क्यों रोंदे हो, रो के मलाइका
और अंबिया मुरसलीन तौहीद दरबार दरखास्त मालिक तेरा हुक्म मन के सर झुकाए अखी बंद कीतीन मेहरबानी करते एहसान कर एक बारी दस ते सही तेरी कनीज केड़े रंग च पई आंदी है। सुन सो जिस वेले नबी दरखास्त दे सन उस वेले आवाज तौहीद आसी अगर सुनना चाहते हो मुहम्मद दी धी दे सज्जे मोढ़े ते हसन दा जहर आलूद कुरते बतूल दे खब्बे मोढ़े ते हुसैन दा ओ कुरते जिहड़ा डा मुहर्रम दी ढल्ली डीगर हुसैन दे बदन ते मौजूद आई नाने दी उम्मत दे कमीने लोगां किसा तीर मारिया किसा तलवार दा वार कीता किसा नेजे दा वार कीता जिदे ते अकबर दा लहू लगो है जिदे ते हुसैन दे बदन दा खून लगो है जिदे ते असगर दे गल दा खून लगो है जिदे ते अब्बास दे बाजुआ दा खून लगो है ओ खून आलूद कुरता बतूल दे खब्बे मोढ़े ते। अगले जुमले सुन सो आवाज तौहीद आसी है तुसा आखे तो मैं दसेंदा खड़ा केड़े रंग च मेरी बतूल पई आंदी है सजे मोढ़े ते हसन दा जहर आलूद कुरता है खब्बे मोढ़े ते हुसैन दा खून आलूद कुरता है बतूल दे सजे हाथे हुसैन दा कटिया सारे बतूल दे खब्बे हाथे आलिया दी लुटी हुई चादर है। मातम करनी ते मेरे पास तवज्जो करे मैंने हुसैन दी इज्जत दी कसम है मक्तल दे मिन्नू अन रवैत दे जुमले गुजारिश पे करदा आवाज तौहीद आसी जहरा दे दुआ हाथा ते असगर दा लाश है ऐसे रंग च जहरा मालक दी कचेरी च पेश होके दरखास्त दे सन मालिक मेरी औलाद दा केड़ा जुर्म आई अज मैं तेरे दरबार च अपनी औलाद दे दुख पेश कर दियां मालिक मैं बतूल तेरे कोलों अपनी औलाद दे उन्हां दुखां दा अजाला चाहनी हाँ अदालत तेरी है ते फैसला तय करना है आवाज है तौहीद आसी बतूल केड़ा फैसला कराने आवाज आई है मेरे हुसैन दा केड़ा जुर्म आई मेरे हुसैन ते तेरा जरबा चल दिया रही आवाज है तौहीद आई है फैसला चाहनी है मौके दे गवाह पेश कर मौके दे गवाहां दा नाम आए बतूल दी आवाज आई है मालिक अगर पेश कर लें दो गवाह मदीने शर्म न करे आए शर्म न करे आए दो गवाह मदीने दो गवाह शाम जेड़े मदीने ने एक सजा दे दूजा बाकेरे जेड़े शाम गवाए एक ज़ैनबे दूजी सकीले मालक फरिश्तियां हुक्म दे मदीने आले भी बुलाए वंजे शाम आलियां भी मैदाने मैशर च पेश कीता वंजे उस वेले अल्लाह दे मुकर्र फरिश्ते गए सैन आलिया दी कबर ते हक्कल दे क्या दिन तेरी माँ तेरे बिरामा दे कतल दा मुकदमा मालक दे दरबार च पेश कीता है मालक आ रैया मौके दी गवाह है गवाही दे बतूल दी धीर उन्नी है तेरो क्या दिए मालक नू आखो आलिया पैया दी अगर मैं आवना है इंज दा समान बना जिमें मैं शाम दे बाजार गई शर्म न कर आए भाई पिन्न की कोशिश कर अली दी अली अधीरा जी उन्हें जिमें मैं शाम दे बाजार च गई ऐस मेरे उठ दी मुहार सजा दे हाथ च आई सजा दे रात रोंदाई बिगैरत हस हस के याद ऐन बागी दी वेण आ गई है और रवण आले गयूरो मेरी आख आजादी दा मामल इस रंग च मैदान मैशर च आए उस वेले मुहम्मद दी धीर उन्नी आवाज आई है हुण केड़ी गल तुरोनी है बतूल दी आवाज आई है मालक मेरी औलाद दा फैसला भी कर मैजारा दा फैसला भी कर आवाज आई है बतूल तेरा केड़ा फैसला मेरी आकादी फरमाइंदी है मेरा प्यो मेरे दरबार ते खलो के आयत तते हीर पढ़दाई मेरा बाबा दुनिया तो टुर गया मेरे दरवाजे न कलमा पढ़ना दिया भाला छोड़िए जलदा दरवाजा मेरे पहलू ते सटिया ना मेरा मोसन शहीद हो गया लायाओ मेरे आका दा तबूत मौसल दा तबूत लायाओ आए नौजवानो तुहाडियां नस्लां ते अल्लाह रहम करे मैंने मिंबर आले मुहम्मद इज्जत दी कसम ओ बतूल दा पुत्र जिदे बारे च मिलदे जो मेख बतूल दे पहलू च लगी मौसल शहीद हो गई है दूजी रवायत रौज़ातुल मुस्लिमीन आले जुमले लिखे न बतूल दे हत्थां ते मौसल आई जेड़े वेले लत मारन आले जल्दे दरवाजे ने लत मारी मोहसन हत्था तो जमीन ते झड़े है मां दे पहलू जख्मी हो गया उते जलदा दरवाजा झड़ पिए जलदे दरवाजे तले बतूल भी रोंदी खड़ी आई मोहसन शहीद हो
अली दे गल च रस्सी पाई ने, अली दे गल च रस्सी पा के लै के टुरे जलदे दरवाजे तले मां वैन करके आ दिए उम्मीए मन फिजा जलदा दरवाजा हटाओ मेरा मोहसिन शहीद। एक बारी उठो बतूल दे पुत्र दे जनाजे दा इस्तकबाल करो, मैं आदा छोटी बै काला गिरदो नवादा मोमनीनो सादात जेड़े रंगे तो सब बतूल दे मोसल दा जनाजा चाया है, मैं कुरान दी कसम इंद कै जनाजा नहीं चाया। जल्दे दरवाजे तलो अली अमीर अल मोमनीन डिठे अकल दे के फरमेंदे मोसल तू